हमें हिचकी क्यों आती है और इसको कैसे रोका जा सकता है? इंसानी जिस्म में डायफ्राम का गैर इरादी तौर पर झटके से सिकुड़ने के अमल को हिचकी कहते हैं। डायफ्राम जिस्म का वो हिस्सा कहलाता है जो आपके सीने को आपके पेट से अलग करता है, जो हमें सांस लेने में अहम किरदार अदा करता है। हिचकी को रोक कैसे सकते हैं? अगर हिचकी आने वाले शख्स से कोई ऐसी बात की जाए जिससे उसे ज़हनी झटका लगे तो हिचकियां फौरन रुक जाती हैं। शॉपिंग बैग में चंद सेकंड सांस लेने से खून में कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार बढ़ जाती है, जिससे दीगर पट्टों समेत डायफ्राम भी सुकून में आ जाता है और हिचकी रुक जाती है। इसके अलावा अपनी जुबान के नीचे शहद रखने और लीमू चाटने से भी फर्क पड़ता है।